वाहियात फैक्ट्स जिन्हें मैं किसी वजह से जानता हूँ। सबसे पहले अगर इंसान के आर्मपिट्स यानी कि बगल में चाकू घुसा दिया जाए तो वो हाथ बिल्कुल बेकार हो जाएगा, क्योंकि बगल में बहुत सारी इंपॉर्टेंट नर्व्स होती हैं जिनसे आपका हाथ चल पाता है। नेक्स्ट, ऑक्टोपस इतना फ्लेक्सिबल होता है कि वो आपके मुंह से घुसकर पूरे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में होते हुए आपके दूसरे दरवाजे से बाहर आ सकता है। नेक्स्ट, रेबीज इतनी क्रेजी बीमारी है ना कि अगर इंसान को हो जाए तो महीनों या सालों तक इंसान को पता नहीं चलता, और जब पता चलता है तो मौत होना ऑलमोस्ट 100% तय है। नेक्स्ट, मरने के बाद भी इंसान अक्सर फाट करता है। अब ये मत सोचना कि मैंने चेक किया है,